हेलो गाइस, आज हम सब गुलमर्ग की हसीन वादियों में आए हैं। हमारा पूरा गैंग हर बार की तरह आज गुलमर्ग और टंगमर्ग घूमने आए हैं। हेलो एवरीवन, मिस्टर अजय जी, हमारे मिस्टर हरपाल जी, मिस्टर मधुर, मिस्टर अजय जूनियर, मिस्टर रोहित एंड आवर सीनियर गाय मिस्टर जसबीर. Yo. Jasveer, how are you feeling? I'm feeling very good, bro. How? We're enjoying a lot. Let's take you to the beautiful meadows and the snow-covered ground of Gulmarg.